تضيء بنور رأى الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من البيان لسحرا. اس وقت جامعہ کے تینوں شعبے سے حضرات اساتذہ کرام اور دور حدیث شریف کے طلباء کو یہاں پر جمع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے درمیان ہندوستان کے مشہور موٹیویشنل اسپیکر موجود ہیں منور زماں صاحب. یہ اس وقت ان کی جو تحریک ہے وہ یہ ہے کہ نوجوانوں میں اور امت مسلمہ کے اس طبقے میں جو امت کی رہنمائی کرتے ہیں یعنی ٹیچرز میں جو غفلت ہے اس غفلت کو دور کیا جائے اور ان کے دل میں کس طریقے سے کام کرنے کا جذبہ پیدا کیا جائے جس کو انگریزی زبان میں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. تو دو کام ہے، ایک انگریزی زبان کیسے سیکھی جائے، کس طریقے سے آدمی گفتگو کرے، یہ ان کا موضوع ہے، اور دوسرا آدمی اپنے آپ کو بااثر کیسے بنائے، شخصیت سازی جس کو کہتے ہیں، افراد سازی اور شخصیت سازی. تو ماشاءاللہ یہ ایک مہینے کا ورکشاپ کرتے ہیں اور اس ورکشاپ میں مختلف ملکوں سے لوگ آتے ہیں. عام طور پر جو اچھے گھرانے سے بچے ہوتے ہیں وہ پیسے کی ریل پیل کی وجہ سے اپنی لائن چھوڑ دیتے ہیں، تو وہ لوگ جب اس پروگرام میں شریک ہوتے ہیں تو وہ بچہ اس پروگرام میں شرکت کے بعد پورے پورے طور پر تبدیل ہو جاتا ہے. بہرحال ہمارے یہاں پر اس سے قبل بھی آپ تشریف لائے تھے مگر اس وقت ابھی کورونا مکمل ختم نہیں ہوا تھا، تو ہم نے دعوت دی تو سر فوراً ہمارے یہاں پر ہماری دعوت پر تشریف لائے. ابھی ایک ہفتے پہلے تقریباً گزشتہ ہفتے اتوار کو میرا حیدرآباد جانا ہوا تو سر سے ملاقات نہیں ہو سکی، اس لیے کہ ان کے پروگرام ایک ہفتے کے بنے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ ہمارے دوست ہے خضر حیات صاحب سہارنپور کے، وہ والد صاحب سے خاص ملنا چاہتے ہیں، تو ہم ان کے ساتھ آپ کے یہاں آنے کا پروگرام کر رہے ہیں. تو میں بھی سفر میں تھا ہفتہ بھر، تو میں نے کہا کہ میں سنیچر سے رہوں گا، تو کہا ٹھیک ہے ہم بھی آپ کے یہاں پر جمعہ کی رات میں آنے کا پروگرام بناتے ہیں. اور پھر رات میں تقریباً 2 بجے لوگ تشریف لائے، آج دن بھر والد صاحب سے اور جامعہ کی زیارت کی. صبح سر کو دوبارہ جانا ہے تو ہم نے کہا کہ گھر بیٹھی گنگا آئی ہے تو منہ بھی دھو لینا چاہیے اور استفادہ کر لینا چاہیے، تو اس لیے یہ پروگرام بنایا. چونکہ ان کے دوست خضر حیات صاحب وہ آئے تھے اور ان کو خاص طور پر جامعہ کو دیکھنا تھا اور والد صاحب سے ملنا تھا، اس لیے دن بھر ان کے ساتھ مشغول رہے. عصر سے پہلے فارغ ہوئے، وہ واپس ہو گئے اپنے کسی کام کی وجہ سے. تو سر ماشاءاللہ قرآن اور حدیث کی اور حالات جو ہے ان حالات کے پیش نظر ان کے سامنے بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن مسائل کی وجہ سے نوجوانوں کو چبھتے ہوئے اور سلگتے ہوئے مسائل کو اٹھاتے ہیں اور بڑے مؤثر انداز میں ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں.
आपने इनकी बहुत सारी क्लिप्स देखी होगी कि जब ये समझाते हैं तो पूरा मजमा रोता है। तो अल्लाह ने एक मलका उन्हें अता किया है। आज वालिद साहब को बता रहे थे कि मैं ज़्यादा किताब विताब तो पढ़ता हूँ नहीं, अलबत्ता जब भी मैं अपने स्पीक के लिए या अपने पढ़ाने के लिए जाता हूँ तो दो रकात सलातुल हाजा और सलातुल तौबा की पढ़कर जाता हूँ कि अल्लाह मैं जा रहा हूँ, जो गुनाह हुए उसे माफ़ कर दे और जिस काम से जा रहा हूँ इसमें तू मेरी मदद फरमा। तो कहा कि कहाँ से अल्लाह की मदद आती है और क्या बोलता हूँ ये मुझे भी मालूम नहीं होता है। तो बहरहाल एक दर्द है इनके दिल में और उसी दर्द को सामने रख कर जब वो बोलना चाहते हैं तो बरदिल खैजत कि जब कोई बात दिल से निकलती है तो दिल पर जाकर चोट करती है। माशाल्लाह बहुत सारे अइम्मे हरम ने इंग्लिश सीखने का इरादा किया तो उनको उनकी फैमिली को जाकर भी आपने इंग्लिश ज़बान सिखाई है और भी बहुत सारे आपके कारनामे हैं। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द इनके साथ मिलकर अपने यहाँ प्रोग्राम करने जा रहे हैं। तो इस वक्त तो बहरहाल हमारे पास वक्त कम है तो मैं सबसे पहले तो जामिया के इंतज़ामिया की तरफ से तलबा और असातिज़ा की जानिब से सर का वेलकम करता हूँ, उन्हें अहलन व सहलन व मरहबा कहता हूँ, दिल की गहराइयों से उनका हम इस्तकबाल करते हैं, उन्हें खुश आमदेद कहते हैं और उनसे गुजारिश करते हैं कि वो हमारे जो सामने असातिज़ा 300 शोबे से 4 शोबे से मुतालिक असातिज़ा है, शोबे हिफ्ज़ के तकरीबन 116 असातिज़ा है, दिनियात के तकरीबन 85 से 90 असातिज़ा है, शोबे कुतुब के भी 100 से ज़ायद असातिज़ा है और तजवीद के तकरीबन 25 से 30 असातिज़ा है। इस तरह से तकरीबन 312 या 13 असातिज़ा है और उनके साथ में हमारे दौरे हदीस शरीफ के 250 से 300 तलबा है। तो उम्मीद करते हूँ कि आप अपने तजर्बात की रोशनी में हमारे लिए जो बातें मुफीद है उसे बयान फरमाएंगे और हम सब उसको दिल के कानों से सुनकर उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हमारे यहाँ पर जमा होने को कबूल फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उम्मत का दर्द और उम्मत की फ़िक्र हम सबको अता फरमाए। मैं सर से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने मुशाहदात और अपने तजर्बात की रोशनी में जो भी हमारे लिए मुनासिब है हमारे सामने पेश फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मैं आधा इंग्लिश और आधा उर्दू में बोलने की कोशिश करूँगा और जब उलमा हजरात बैठते हैं तो उर्दू भूल जाता हूँ और इंग्लिश ज़ुबान पे सर चढ़ के बोलती है। बहरहाल कोशिश करूँगा इतने काबिल और ज़बरदस्त उलमा हजरात असातेज़ा की शक्ल में यहाँ बैठे हैं तो उनके सामने बोलना गोया ऐसा जैसे कि अंग्रेज़ी में कहावत है कि टीचिंग फिश हाउ टू स्विम, यानी मच्छी को तैरने सिखाने के बराबर की बात है। वो बेवकूफ़ी इंसान होगा जो मच्छी को तैरने का हुनर सिखा रहा है। तो आप लोग के पास में मेरे तजुर्बात रखता हूँ, मैं आप लोग को कसम खुदा की सिखाने नहीं आया हूँ। मैं मेरे क्या तजुर्बात है, मैंने 5 लाख आई बॉल्स को देखे हैं, मैंने आई हैव सीन 5 लाख आई बॉल्स। आई बॉल्स यानी दीदे होते हैं ना, यानी 2.5 लाख 2.5 लाख इंडिविजुअल्स को मैंने पढ़ाया है ऑनलाइन के ज़रिए से, वीडियोस के ज़रिए से, जिक्र नहीं कर रहा हूँ मैं क्लासरूम ऑडिटोरियम्स में, यानी मैंने 2.5 लाख स्टूडेंट्स को के चेहरे मैंने देखे हैं। तो 22 स्टेट्स का सफ़र हुआ है हिंदुस्तान में। तो मैंने क्या पाया स्टूडेंट्स को, टीचर्स को, तो यहाँ उलझन में डाल दिया मुझे हजरत। स्टूडेंट्स को भी बिठाए, टीचर्स को भी बिठाए, अमूमन मैं ऐसे बात नहीं करता हूँ। जब मैं टीचर्स को एड्रेस करता हूँ तो जितने भी जिम्मेदारान होते हैं मैं कहता हूँ कि सिर्फ टीचर्स ही बैठे होना चाहिए, उसमें स्टूडेंट्स को ना बिठाया जाए। और जब मैं स्टूडेंट्स को बिठाता हूँ तो उसमें टीचर्स ना हो, वॉलेंटियर के तौर पे 4-5 टीचर्स आए वो ठीक है, लेकिन हजरत ने एक बहुत बड़े चैलेंज मुझे दिए हैं। मैं समझता हूँ कि ये
पहला ऐसा तजुर्बा होगा जिसमें बहुत से स्टूडेंट्स भी हैं और बहुत से टीचर्स भी हैं, लेकिन आप बड़ा ज़बरदस्त हुनर रखते हैं। मैंने इनकार करने की अभी कोशिश ज़रूरत भी नहीं की, तभी बताया कि ये होने वाले टीचर्स हैं, तो अभी ख़त्म रखने वाले हैं उसमें। तो टीचर्स की बड़ी ज़बरदस्त ज़रूरत है इस दुनिया को। वो ज़बरदस्त ज़रूरत क्यों है, मैं अगर इसका जवाब दूं आपको, तो यहाँ जितने बैठे हैं वो सब मेरी इस बात से आप लोग इत्तेफाक रखेंगे। मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि सर आपने कोई किताब लिखी है, तो मैं उन्हें जवाब देता हूँ कि किताब लिखने का तो वक्त ही नहीं मिला मुझे पहले, और दूसरी चीज़ अल्लाह ने सिर्फ 4 ही किताबें भेजी हैं इस रूहे ज़मीन पर, लेकिन 1,24,000 टीचर्स को भेजे हैं। अल्लाह ने इंसान को बनाया तो इंसान की ज़रूरत क्या है अल्लाह बेहतर जानता है, हमसे करोड़ों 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 दर्जा अल्लाह को हमारे नीड्स मालूम है कि इसको क्या चीज़ की ज़रूरत है, इसको किताबों की ज़रूरत है या फिर इसको टीचर्स की ज़रूरत है। तो किताबों से ज़्यादा टीचर्स की ज़रूरत है। जब किताबें 4 और 1,24,000 टीचर्स आए हैं, इसका मतलब सिलेबस बहुत थोड़ा है और टीचर्स बहुत ज़्यादा है। तो वो टीचर्स जितने भी हैं, अब टीचर्स कैसे होने चाहिए, इस पर बहुत बड़ा सवाल है। एक दौर था 100 साल 200 साल 300 साल पहले, अदारों की ज़रूरत थी इस दुनिया में, और बिलखसूस इफ़ आई टॉक अबाउट आवर नेशन हिंदुस्तान को अदारों की ज़रूरत थी, वो अदारे जो अल्लाह से जोड़े। मैं हमेशा हर जगह कहता हूँ कि मुनव्वर ज़माने अगर अल्लाह को पहचाना है, एक अल्लाह है और हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक कुरान को मैंने माना है, तो इसका पूरा क्रेडिट हिंदुस्तान के उलमा को जाता है। अगर हिंदुस्तान के उलमा आज से 300 साल 400 साल पहले मेहनत नहीं करते, तो फिर मैं महरूम रहता इस खूबसूरत इस बेहतरीन जो मज़हब है उससे मैं महरूम हो जाता। उस वक्त में इदारों की ज़रूरत थी, भले वो झोपड़ी की शक्ल में हो या झाड़ की शक्ल में हो, इदारों की सख्त ज़रूरत थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह 2022 में और मज़ीद इदारों की ज़रूरत नहीं है। मैं देखता हूँ कि जो भी फारिगीन हैं निकलते ही फिर अपना मदरसा डालने के चक्कर में रहते हैं कि मैंने गया मेरे गांव में मैंने मदरसा कायम किया, फिर वहाँ 40 बच्चे आए, फिर वो चंदे के लिए निकल रहे। अब मज़ीद मदरसों की ज़रूरत नहीं है, अब बेहतरीन टीचर्स की ज़रूरत है, अब इंडिविजुअल्स को बनाने की ज़रूरत है, पर्सनालिटीज़ को बनाने की ज़रूरत है, उनके कैरेक्टर को डेवलप करने की ज़रूरत है। और ये कैरेक्टर पर्सनालिटी ये सिर्फ टीचर्स बना सकते हैं। दरअसल बनाना तो पेरेंट्स को ही चाहिए, क्योंकि फिर एक अंग्रेज़ी में कहावत है, वो कहावत ऐसी कहावत है कि मैं जब टीचर्स के सामने और मैनेजमेंट के सामने कहता हूँ तो बड़ा गुस्सा आता है वो लोग को, और खुसूसन जब कमर्शियल इंस्टीट्यूट्स जो होते हैं जो बाकायदा फ़ी लेकर पढ़ाते हैं, मोटी मोटी रकम लेकर पढ़ाते हैं, वैसे मैं भी मोटी रकम लेता हूँ, अल्लाह माफ़ करें, लेकिन वैसे फैसिलिटीज़ वगैरह भी देने होते हैं, उतने ट्रेनर्स को रखना होता है। इसमें एक आशिक़ पकड़ू भी टीचर है, कौन बच्चा किससे आशिकी की नीयत से आया है उसकी नज़र वही काम होता है, उस पर भी सैलरी देना होता है। खाना खिलाने के लिए एक ट्रेनर होता है, होमवर्क चेक करने के लिए एक ट्रेनर होता है, इम्तिहान बहुत लेता हूँ मैं चेक करने के लिए कितना सीखा, फिर वो इम्तिहान चेक करने 300 पेपर आसानी से चेक नहीं होते, उसमें कामा फुल स्टाफ हर चीज़ चेक की जाती है, तो स्टाफ बहुत होते हैं, और मीडिया पे भी काम करना होता है। अगर 20 स्टेट्स में मुझे बुलाया, हज़रत ने भी मुझे यहाँ बुलाया, तो कहीं ना कहीं क्लिप आपके फ़ोन पे हिट हुई, वो देखे यहाँ मुझे बुलाया गया, तो मीडिया की अलग टीम होती है। तो
आप भूल तो नहीं कि मैं क्या कहने वाला था? हाँ जी, हाँ इंग्लिश में, माशाल्लाह बहुत एक्टिव है आप लोग। मैं चेक कर रहा था आप लोग इन्वॉल्व्ड है या नहीं है टॉक में। तो वो है कि अ चाइल्ड एजुकेटेड ओनली एट स्कूल इज एन अनएजुकेटेड चाइल्ड। मैं रिपीट करता हूँ खोल खोल के, ताकि जिन्हें अंग्रेजी कम आती है उन्हें भी समझ में आ जाए। चाइल्ड यानी बच्चा, एजुकेटेड ओनली एट स्कूल, अगर से कोई बच्चा सिर्फ स्कूल में तालीम हासिल कर रहा है, इज एन अनएजुकेटेड चाइल्ड, यानी वो तालीम याफ्ता हो ही नहीं सकता। ये क्यों लिखा होगा लिखने वालों ने? क्योंकि एजुकेटेड का मतलब सनद हासिल करना नहीं है, एजुकेटेड का मतलब उसमें मैनर्स आना है। गुस्सा नहीं आया तो वो फरिश्ता है, गुस्सा लाजिम है, सबको आता है, उस वक्त में सब्र इख्तियार करना ये एजुकेशन है। लेकिन एजुकेशन का डेफिनेशन चेंज हो गया है। 99 मार्क्स मैथ में आ रहे हैं, 99 कंप्यूटर्स में आ रहे हैं, नीट क्लियर कर दिया उसने, JEE क्लियर किया, बहुत बेहतरीन इंजीनियर बन गया, तो हम उसको एजुकेटेड समझते हैं। एजुकेटेड बहुत, एक एजुकेशन बहुत बड़ा चैप्टर है, वो उतने चैप्टर्स में, चैप्टर को क्या कहते हैं हजरत, जो अलग अलग चैप्टर्स पढ़ाए जाते हैं, टॉपिक्स होते हैं बहरहाल, हाँ उसमें एजुकेशन में बहुत से चैप्टर्स हैं। उन बहुत से चैप्टर्स में एक चैप्टर है जो साइंस कहें आप उसको, फिजिक्स कहें, केमिस्ट्री कहें, मज़ामीन ये। लेकिन जो अगर 100 चैप्टर्स हैं तो 10 में कहता हूँ कि ये सब्जेक्ट्स जो पढ़ाए जाते हैं आज मॉडर्न एजुकेशन में, जो सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं ना, साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी और मज़ीद लैंग्वेजेस, ये 10% है। 90% उसका किरदार, उसका कैरेक्टर, उसका बिहेवियर, उसका पेशेंस, उसका कोऑपरेशन। मैं बहुत अच्छा टीचर हूँ, मेरे कलीग्स को मैं नहीं सिखा रहा हूँ तो मैं बकील हूँ, और बकील को तो जन्नत मिल ही नहीं सकती। मैं ये सोचूं कि अगर मैं पढ़ाता हूँ तो मेरी जगह ये ले लेगा, तो फिर अल्लाह पे यकीन नहीं है आपको कि जगह देने वाला अल्लाह हो ही नहीं सकता। मेरा इल्म, मेरा कॉन्फिडेंस मुझे जगह दे रहा है। कई वक्त ऐसे होते हैं जो हम पूरे नमाजें पढ़ते हैं, यानी बज़ाहिर पूरा इस्लाम नज़र आता है, लेकिन जो सोच होती है ना इंसान की, वहाँ हार जाता है इंसान। वो सिर्फ अल्लाह को पता होता है, उसको कोई देख नहीं सकता, उसको कोई मेजर नहीं कर सकता है कि मैं ये इल्म अगर उसे दे दूँ तो मेरा घट जाएगा, उसका बढ़ जाएगा, मेरी जगह चले जाएगी, उसको मिलेगी। तो आपके अतराफ जो उलमा हजरात है, असातिज़ा है, उनसे जाकर पूछे क्या ये सही है, इल्म बांटने से घटेगा? सवाल ही नहीं है, इल्म बांटने से बढ़ेगा। उसके लिए बेहतरीन मिसाल मैं ये देता हूँ कि मेरे पास में 1 रुपये का कॉइन है, आई हैव अ 1 रुपी कॉइन एंड यू हैव अ 1 रुपी कॉइन। आपके पास एक सिक्का है, मेरे पास एक सिक्का है, मैं मेरा सिक्का आपको देता हूँ और आपका सिक्का मैं ले लेता हूँ। आई गिव यू माई कॉइन एंड यू गिव मी यूअर कॉइन, वी एक्सचेंज आवर कॉइन्स एंड वी एंड अप हैविंग 1 1 रुपी कॉइन्स। ऐसा अगर हम लोग करते हैं तो मेरे पास कितना होगा, आपके पास कितना होगा, एक एक ही बचेगा ना। आपके पास 1 रुपया है, मेरे पास 1 रुपया है, मैंने मेरा रुपया आपको दिया, आपका रुपया मैंने लिया, तो आखिर में इवेंचुअली हो क्या रहा है कि 1 1 रुपया दोनों के पास में है। आई हैव एन आइडिया एंड यू हैव एन आइडिया एंड इफ वी एक्सचेंज अवर आइडियाज विल एंड अप हैविंग 2-2 आइडियाज। मेरे पास में आइडिया है एक सोच, मैं आपको मैंने दिया बताया वो, और आपके पास में एक सोच है वो आपने मुझे दिया, तो फिर दोनों के पास कितने कितने हुए?
दो दो हो गए, अब वो दो लेकर जो मेहनत करेगा उसको अल्लाह कामयाबी देगा। मेरे पास 200 है, मैं मेहनत नहीं करूंगा तो फिर मुझे कामयाबी नहीं मिलेगी। ये वो ज़माना है जो बच्चे असातेजा से बहुत आगे चले जा रहे हैं। वो इसलिए जा रहे हैं कि जो जितना मेहनत करेगा उतना रब उसको देगा। ये टीचर है, अदब हमें करना है, मरने तक करना है, लेकिन टीचर से ज़्यादा इल्म नहीं होगा इसका, मैं तो नहीं मानता इस चीज़ को। अगर गलत है तो अल्लाह मुझे माफ़ करे, क्योंकि मैंने उलमा से सुना है मुकद्दर में जितना पैसा है उतना ही मिलेगा। आप 24 घंटे काम कर लें, लेबर कितना काम करता है, टीचर से ज़्यादा लेबर करता है, इंजीनियर से ज़्यादा लेबर करता है, डॉक्टर से ज़्यादा लेबर करता है, लेकिन पैसे ज़्यादा किसको मिलते हैं? यही टीचर्स को, इंजीनियर्स को, डॉक्टर्स को मिलते हैं। तो मेहनत के बुनियाद पर पैसों में इजाफा नहीं होता है। लेकिन इल्म ऐसी चीज़ है, मैंने उलमा से सुना है कि जितनी मेहनत करोगे उतना इल्म मिलेगा, जितनी मेहनत करोगे उतना पैसा नहीं मिलेगा, मुकद्दर में जितना पैसा उतना ही पैसा। अब देखो ऐसे गांव वाले, उसको अपना नाम लिखने नहीं आता है, बिलेनियर्स बन गए वो लोग। हालांकि जिंदगी का मकसद पैसा बनाना नहीं है। इसीलिए उलमा हजरात से मैंने सुना कि तकब्बुर तीन चीजों से इंसान में आता है, एक खूब दौलत से, दूसरा खूबसूरती से भी इल्म आता है, तकब्बुर कि मैं खूबसूरत हूं, मेरे पास बहुत पैसा है। अब देखिए गांव में जाएं, छोटे छोटे गांव में पलंग पर गांव का मुखिया बड़ा हुआ बैठा हुआ होता है, उसके गोल गांव वाले बैठे हुए होते हैं, उसके पास कुछ भी इल्म नहीं होता है, लेकिन सब लोग उसको सलाम ठोकते हैं, उसको बड़ा सीना चौड़ा होता है। और तीसरी जो है इल्म से भी इंसान बड़े फाखे में गुजरता है, कुछ नहीं है उसके पास, तीन तीन दिन खाने को खाना नहीं है, लेकिन बेहतरीन इल्म है उसके पास से। तो इल्म से भी इंसान में तकब्बुर आता है। तो टीचर के पास में अगर तकब्बुर है तो फिर वो अच्छे लीडर्स नहीं बना सकता इस दुनिया में। उसका सबसे बेहतरीन मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअल्लिम बनाकर भेजे गए, तो क्या ये क्वालिटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थी तकब्बुर की? कहाँ तक का इल्म? मेहदी अलैहि सलाम तक का इल्म बताए हैं, ईसा अलैहि सलाम का इल्म बताए हैं, काना दज्जाल का इल्म, क्या क्या होने वाला है जो आज हम सोचे नहीं, वो पहले ही बताया गया कि ये होने वाला है, वहाँ तक का इल्म हत्ता के बता कर गए हैं। तो टीचर की जो क्वालिटीज़ है, एक वो टीचर होता है जो लास्ट टाइम भी मैंने पूछा था, तीन तरह के टीचर्स होते हैं। पहला जो टीचर होता है वो सैलरी ओरिएंटेड टीचर होता है, यानी सिर्फ सैलरी के लिए ही काम करता है, उसको बस तनख्वाह चाहिए, 6,000, 8,000, 12,000, 25,000, 40,000, वो है सैलरी ओरिएंटेड टीचर्स। दूसरे जो होते हैं सिलेबस ओरिएंटेड टीचर्स, सैलरी तो चाहिए चाहिए, लेकिन सिलेबस कंप्लीट करके बहुत खुश हो जाते हैं, वक्त पे मैंने मेरा काम कर दिया, बस आई एम डन विथ माई जॉब। तीसरा जो होता है वो रिजल्ट ओरिएंटेड टीचर, उसे हलक में निवाला नहीं जाता है, नींद नहीं आती उसको जब तक कि उसके स्टूडेंट्स में रिजल्ट्स नज़र नहीं आता है, वो अपने आप को कोसते रहता है, बेचैनी तारी हो जाती है कि मैं पढ़ा रहा हूँ और रिजल्ट नहीं आ रहा है। अजीब कैफियत तारी हो जाती है उस टीचर में जब बच्चों में रिजल्ट नहीं आता है। 90% रिसर्च कहता है कि टीचर्स आर लीस्ट बॉदर्ड अबाउट द आउटकम ऑफ द स्टूडेंट्स, दे सिंपली कम एंड टीच एंड गेट बैक टू देयर रिस्पेक्टिव होम्स। अपने अपने घर से आते हैं स्कूल में, इदारों में पढ़ाते हैं, और 90% टीचर्स लीस्ट बॉदर्ड, उन्हें कोई फिक्र नहीं है कि बच्चों को समझ में आया कि नहीं आया। बमुश्किल 5%, 10% टीचर्स होते हैं जो फिक्रमंद होते हैं, जिनमें जज्बा होता है
जिनकी नींदें हराम हो जाती है सोच सोच करके कि क्यों रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, क्यों रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, क्यों रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, यही फिक्र उसे काबिल टीचर बनाता है। जब तक टीचर्स में फिक्र ना आए कि बच्चों में ये रिज़ल्ट क्यों नहीं आ रहा है। बहरहाल मेहनत करके जो भी टीचर्स बनते हैं, एक तो पहली चीज़, अंग्रेज़ी में एक बड़ी अच्छी कहावत है कि टीचर बाय चॉइस और टीचर बाय चांस, टीचर बाय चॉइस और टीचर बाय चांस। मुझसे अगर आप पूछते हैं तो मैं बताऊंगा टीचर बाय चॉइस नॉट बाय चांस। चांस मतलब कहीं नौकरी नहीं मिली चल पढ़ा लें। ये होता, देखिए शादी होते ही कुछ बच्चियां जो MBA पढ़ी हुई होती है, MCA पढ़ी हुई होती हैं, उसको दुनिया पूरी अच्छी नजर आती है सिवाय सासू माँ का चेहरा। सबको देखना चाहती है सिवाय, उसको घिन हो जाती है 8 घंटे 12 घंटे। मियाँ ऑफिस को चले जाते हैं 8 घंटे सासू माँ का चेहरा देख देख कर, वो दुल्हन की जो रौनक होती है ना चेहरे पे खूबसूरती, जो आप लोग 5-10 साल के बाद महसूस करेंगे, वो खूबसूरती उसको, उसकी खूबसूरती उसको पसंद नहीं आएगी। चेहरा उतरा हुआ, जला हुआ, रौनक चले जाती है। तो वो शौहर से लड़ने लगती है, झगड़ने लगती है, अपने सासू माँ से झगड़ने लगती है। तो फिर शौहर बोलता है कि तू तो MBA पढ़ी हुई है, घर में बोर हो रहा है तो कोई जाकर स्कूल में पढ़ा क्यों नहीं लेती हो आप। रीज़न देखो, बड़ी गौर की बात बता रहा हूँ मैं, बोर हो रहा है करके जा रही है हज़रत, वो उसका पैशन नहीं है पढ़ाना। आज आधे टीचर्स या तो घर में बैठकर मैं बोर हो रही हूँ या सासू माँ से मुझे दूर रहना है, मैं ये काम वाम करने के लिए पैदा नहीं हुई हूँ। अब वो टीचर जाकर पढ़ाती है। तो ये टीचर्स कौन होते हैं? टीचर्स बाय चांस नॉट बाय चॉइस। उनका चॉइस नहीं है, उन्होंने चुना नहीं उसे। मुझे गवर्नमेंट जॉब मिली फार्मासिस्ट की, जंगल में पोस्टिंग थी, गया मैंने काम किया, दवाई वगैरह दिया, पैरासीटामोल, डिस्प्रिन, मोशंस की, वॉमिटिंग्स की। 2-3 दिन देने के बाद मुझे ख्याल आया कि 3.5 साल मैंने जद्दोजहद पागलों की तरह मेहनत करके मैंने अंग्रेज़ी सीखा और सीखने के बाद जॉब मिली। इतना जुनून था, उलमा से बड़ी मोहब्बत तब भी थी अब भी है। 2010 में मैलवेशरम गया था मैं, मुझे किसी ने बताया कि मैलवेशरम में 300 उलमा एतकाफ में बैठते हैं, तो मैं बोला कि उनके साये में बैठ जाऊं। और 800 लोग एतकाफ में आते हैं जिनमें 300-400 तो उलमा ही होते हैं, पूरे हिंदुस्तान से आते हैं। तो मैंने वहां गया तो वहां भी ग्रामर के, प्रोनंसिएशन के बैग में बुक्स रख लिया, ये अलग बात, कभी खोला नहीं मैं वहां पर, लेकिन वो किताबें रख ली मैंने। वो इसलिए रखी कि इतना लगाव था किताबों से, वो किताब से, इंग्लिश के। तो फिर गवर्नमेंट जॉब मिली, 5-10 लाख रुपए खर्चना होता है गवर्नमेंट जॉब के लिए। वालिद साहब नाराज हो गए, मैंने कहा कि मैं जॉब छोड़ने वाला हूँ, आई डो नॉट वॉन्ट टू स्पेंड द रेस्ट ऑफ माई लाइफ गिविंग दीज 4-5 टैबलेट्स। मैं पूरी जिंदगी ये 5-6 टैबलेट्स ऐसे ऐसे देते हुए नहीं गुजारना चाहता हूँ, मुझे अंग्रेजी से लगाव है, मैं अंग्रेजी पढ़ाना चाहता हूँ, सीखना चाहता हूँ, कुछ करना चाहता हूँ लैंग्वेज को लेकर। तो वालिद साहब मान नहीं रहे थे। तो मेरे खानदान में एक भाई, फुफेरे भाई, बड़े अल्लाह वाले, उनकी बड़ी रिस्पेक्ट। तो उनसे मैं जाकर इल्तिजा की कि भैया देखें, मैं अंग्रेज़ी के बिना जी नहीं सकता। बचपन का ख्वाब जाकर 28 साल में मैंने शुरू किया, 3 साल सीखा, अब ये जॉब में मैं ज़िंदगी बसर नहीं कर सकता, मुझे टीचर बनना है। तो वो बहरहाल वालिद साहब को समझाए, कन्विंस किए। तो फिर मैं हैदराबाद के और मुख्तलिफ गाँव के स्कूल्स में मैंने जाकर प्रपोजल्स दिए कि मैं पढ़ाना चाहता हूँ। तो सारे स्कूल्स के दरवाज़े मेरे लिए बंद हुआ करते थे। उसका रीज़न क्या था कि आप सर्टिफाइड टीचर नहीं हैं, आपके पास BEd की सर्टिफिकेट नहीं है।
आप बीएड नहीं किए हैं, यू आर नॉट ए क्वालिफाइड टीचर, सर्टिफाइड टीचर, तो कई सारे स्कूलों ने दरवाजे बंद कर दिए। तो मैंने वहाँ भी, मैंने सोचा वालिद साहब की बात मैंने मानी नहीं शायद, इसलिए दरवाजे बंद होते जा रहे हैं, लेकिन वहाँ भी मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैं स्लम्स में जाकर फ्री पढ़ाने लगा, फिर उसके बाद ऐसे गाँव में गया, टाउन्स में, जहाँ 700-700 टीचर्स आते थे लेक्चर सुनने में। बड़ी हिम्मत आई कि 700, अच्छा जो बैठे हुए टीचर्स हैं उसमें आधे क्वालिफाइड हैं, आधे बीए बीएड के टीचर्स हैं। अब पढ़ाते पढ़ाते कोई ना कोई एक स्कूल ने मुझे चांस दिया। फिर उसके बाद आज 2022 मेरे ईमेल पे 400 स्कूल वाले पीछे पड़े हुए हैं, एक दिन दीजिए, एक दिन दीजिए। तो वो 400 में, ये दो साल में 400 स्कूल्स के, तो दो ही स्कूल्स को मैंने यस बोला है, एक भटकल गया है और ये दूसरा अक्ल को आया मैंने। तो मैं मेरी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, इल्म इन डेप्थ हासिल करोगे आप, डेप्थ में जाकर, तो वो जो दरवाजे बंद हुए फिर से खुलने लगे हैं। वही इदारे जो मुझे बंद कर दिए थे, वही इदारे फिर से बुला रहे हैं मुझे। उस वक्त में मैं 40 दिन का प्रपोजल दिया था, इस दफा वो लोग 4 घंटे के लिए सही आई है। तो समंदर से मैंने 3 चीजें सीखी है एज ए टीचर। गोवा में मैं होटल के स्टाफ को पढ़ाने गया था, पढ़ाने के बाद वो लोग पूछे मुझसे कि समंदर बीचेस देखना चाहते हो, मैंने कहा कि हाँ ख्वाहिश तो है, लेकिन वाइट सैंड बीच देखना चाहता हूँ, जो वाइट होता है ना, वाइट कलर वाली रेत, वो देखना चाहता हूँ और अकेला देखना चाहता हूँ, कोई इंसान नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा ठीक है, फजर के वक्त में बिल्कुल सुबह सुबह आपको वाइट सैंड बीचेस हम ले जाएंगे, लेकिन कोई ना कोई गोरा दिख ही जाएगा तो आप माफ़ कर दें हमें। तो मैं जाकर लेटा और कभी मुझसे कभी अल्लाह से इंटरेक्ट करने लगा, फिर समंदर के बारे में सोचा और मैंने 3 चीज़ें महसूस भी किए और सुना भी था मैंने पहले किसी से, फिर उसको मैंने महसूस किया बहुत अच्छे से। जो टीचर को समंदर से जो सीखना चाहिए कि समंदर का जो डेप्थ होता है ना, उर्दू के वर्ड्स मुझे बहुत सारे सीखने हैं, गहराई, वो डेप्थ को सब लोग मेजर नहीं कर सकते हैं। हाँ कुछ मशीन अभी आई है टेक्नोलॉजी, वो मशीन शायद करेगी, लेकिन वो भी गहराई यहाँ है तो फिर यहाँ की कुछ अलग गहराई, वहाँ की कुछ अलग गहराई। इन डेप्थ नॉलेज, एक इंग्लिश में वर्ड है इन डेप्थ नॉलेज, उसे प्रोफाउंड नॉलेज भी बोलते हैं, यानी जबरदस्त सब्जेक्ट की नॉलेज होना चाहिए। आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं वो सब्जेक्ट की जबरदस्त नॉलेज आप में होना चाहिए। ए प्लस बी होल स्क्वायर मैथ्स में होता है, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। ये अगर मैथ टीचर को मैं पूछूं और मैथ टीचर कहें कि किताब में देखकर मैं आपको बताऊंगा, तो फिर वो लेम टीचर है। लेम यानी लंगड़े को बोलते हैं, हैंडीकैप्ड है टीचर, वो उसको किताब की जरूरत है। किताब इस जहन में होनी चाहिए। कोई आप लोग टीचर बनने के बाद आकर कोई मसला पूछा जाता है आपसे, कोई हदीस वगैरह, तो मैं किताब देखकर बताऊंगा, ये एक दफा सही लगेगा, दो दफा सही लगेगा, 3 दफा सही लगेगा, जिंदगी भर एज ए टीचर आपको नहीं बोलना चाहिए कि मैं किताब देखूंगा बताऊंगा, किताब देखूंगा बताऊंगा, किताब देखूंगा बताऊंगा। जो चीज हम पढ़े हैं उसे रिटेन करना, इंग्लिश में रिटेंशन बोलते हैं, रिटेंशन यानी वो चीज आपके जहन में रहना मरने तक। जो 1+1=2 जैसा हमने याद किया है, वैसा जितना भी हमने पढ़ा 8 साल 9 साल का जो कोर्स होता है, उलमा हजरात जो पढ़ते हैं वो याद रहना। 99 क्वेश्चंस तो आप स्ट्रेट अवे जवाब देना उसका। अगर कोई महफिल में 100 क्वेश्चंस पूछते हैं आपको, तो 99 तो आप ऐसे ही हदीसें सुनाना
एक कोई ऐसा सवाल हो सकता जहां पर आपने बोलना है कि मैं किताब रेफर करके बोलूंगा, जहां नहीं आता है। अब यहां भी इंडियन टीचर्स और अमेरिकन फॉरेन टीचर्स, ये दोनों में अगर हम फर्क देखते हैं, मैंने कई ऐसे क्वेश्चंस प्रोनंसिएशन के मुताबिक रिलेटेड मैंने अंग्रेजों से पूछा है। 12 अंग्रेजों से मैंने तलफ़ुज़ सीखा, मैंने इतने क्वेश्चंस पूछा हजरत, देवर आंसरलेस, वो लोग जवाब नहीं दे पाए, लेकिन इतनी अच्छी लगी मुझे उनकी आदत, स्ट्रेट अवे विथ नो सेकेंड थाट वो कहते थे कि वेल आई हैव नो नॉलेज ऑफ इट, मेरे में मुझे इल्म नहीं है इसका, मैं देखकर बताऊंगा। इंडियन टीचर अगर कोई बीए बीएड एमए एमए कर लेना मर जाएगा, लेकिन टीचर को मुझे नहीं मालूम नहीं बोल सकता, ये सवाल ही नहीं है। कोई टीचर से ये सवाल पूछे और उसको सब जवाब नहीं आता है, वो घुमाएगा फिराएगा ऐसे वैसे करके कुछ बोलेगा, लेकिन मुझे नहीं आता है, आई डू नॉट नो, ये तीन वर्ड्स टीचर के जुबान पे कभी नहीं आते। और अंग्रेज टीचर से पूछ ले, नहीं आता तो बिल्कुल नहीं आता। और सच कौन बोल रहे हैं यहां पर? टीचर्स, वो टीचर्स बोल रहे हैं। क्यों अल्लाह ने वो लोग को बहुत तरक्की दी है? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो टीचिंग है कि सच बोलो। उलमा हजरात से मैंने सोचा क्या गुनाह कर सकता है, आप ही की एक स्पीच मैंने सुनी अभी यहां, आपके फर्जन ने या किसी ने दी है कि ये गुनाह कर सकता है, हाँ कर सकता है, ये गुनाह कर सकता है, हाँ कर सकता है, ये गुनाह कर सकता है, हाँ कर सकता है, क्या झूठ बोल सकता है? नहीं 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 नहीं, मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता है। तो वो लोग इतना साफ स्टूडेंट्स के सामने, 500 स्टूडेंट्स के सामने भी अपने आप को कमतर नहीं समझते, नहीं मालूम बोलने में, हम लोग नहीं मालूम, ये पता ही नहीं, हम बोलते ही नहीं कभी, तो घुमा फिरा कर बच्चों को परेशान करते हैं। तो पहली जो चीज समंदर से हमने टीचर्स को सीखना है वो है इन डेप्थ नॉलेज, गहराई में जाना है सब्जेक्ट के। दूसरी जो चीज आपको सीखनी है, लहरें होती है ना समंदर में, वो लहरें चलती है, इल्म सीखने की जुस्तुजू भी वैसे ही होना चाहिए, नेवर एंडिंग, हमेशा सीखना है। अक्सर देखा जाता है कि 90% टीचर्स, मैं बहुत एहतियात से कह रहा हूं ताकि मुझ पर वार ना हो जाए टीचर्स का, अल्लाह मेरी हिफाजत फरमाए, आमीन कहें आप लोग, 90% टीचर्स जॉब मिलने के बाद मुताला करना छोड़ देते हैं, बस वो सब्जेक्ट के चैप्टर्स कुछ पढ़ ले देख लिया अलग बात है, लेकिन दुनियावी नॉलेज और डेप्थ में जाना, दुनिया कहाँ जा रही है, कैसा जा रही है, टेक्नोलॉजी क्या है, कुछ नहीं, बेखबर रहते हैं। टीचर को बाखबर रहना है। तो जो लहरें चलती है वो तसलसल जो लहरों में होता है, वो सीखने में वो तसलसल होना चाहिए, लेकिन सर्टिफाइड टीचर का जो सनद मिलता है, क्वालिफाइड टीचर का जो सनद मिलता है, वो जैसे हाथ में आता है ना सनद टीचर को, बीए बीएड एमए एमएड का, वहां से वो लोग सीखना छोड़ते हैं, समझते हैं कि ये सिखाने का वक्त है, अब बस मैं सिखाते ही रहूंगा। असल तो सीखना टीचर को होता है, स्टूडेंट को नहीं है, स्टूडेंट को लिमिटेड है इतना ही, इतना टीचर सीखेगा तो वह इतना पढ़ाता है। तो 90% टीचर्स सीखना छोड़ देते हैं। अगर डॉक्टर से जाकर पूछे आप, एक बंदे को डॉक्टर बनना है, इसमें भी कुछ बंदे होंगे, नीट एग्जाम लिखना होता है, आपके भी असातिज़ा के कई सारे बच्चे, रिश्तेदार, भांजे भतीजे होंगे जो नीट एस्पिरेंट्स हैं, हिंदुस्तान के टफ एग्जाम्स में ये भी एक एग्जाम है, 16-18-20 लाख बंदे लिखते हैं देश में। तो नीट जो एग्जाम है, वो एग्जाम लिखने के बाद क्वालिफाई अगर होते हैं तो वो बंदे 4-5 साल मेहनत करना होता है। जो आप लोग बुखारी शरीफ ऐसी मोटी किताब पढ़ते हैं ना,
मेडिसिन में भी ऐसे ऐसे मोटे मोटे किताबें, 30 साल का बच्चा नहीं पढ़ सकता, किताब लेके गिर जाता हो, ऐसी मोटी किताबें, 30 साल कह रहा हूं, 30 किलो का बच्चा, अगर कोई बंदा 30 किलो है किताब भी नहीं उठा पाएगा, वो ऐसे वजन वजन किताबें पढ़ना होता है। 5 साल पढ़ पढ़ के मेहनत करने के बाद कामयाब होता है तो उसको सनद नहीं देते, उसको 1 साल हॉस्पिटल में जाके अप्रेंटिसशिप करना होता है। हजरत हॉस्पिटल चलाते हैं, हमसे बेहतर जानते हैं। 1 साल मेहनत, पेशेंट्स को देखना, करना, समझना, उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सनद देती है, सर्टिफाइड डॉक्टर का सनद, यानी अब वो क्लिनिक चला सकता है। अब जब क्लिनिक खोलता है एक दुकान एक अपने गांव में शहर में, तो क्या आपके अब्बा हुजूर को हार्ट अटैक आ गया, कभी ना आए मैं दुआ करता हूँ, किसी के भी वालिद को हार्ट अटैक आ जाता है, क्या वो उस डॉक्टर के पास ले आकर इलाज कराना पसंद करता है? मैं तो नहीं करूँगा, मैं तो चाहूँगा कि एक्सपीरियंस्ड डॉक्टर के पास ले जाओ मेरे अब्बा हुजूर को, क्योंकि वो मेरी जान है। हम क्या बोलते हैं, ये आफ्टर ऑल MBBS है, इसके पास कोई स्पेशलाइजेशन नहीं है, ये ग्रीन हॉर्न डॉक्टर है, हॉर्न सिंह को बोलते हैं, ग्रीन हॉर्न इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है, इनएक्सपीरियंस्ड डॉक्टर को बोलते हैं, कच्चा जो होता है, जिसमें नया नया आया हुआ है, ताज़ा, इनएक्सपीरियंस्ड, कोई तजुर्बा नहीं है उसमें, उसे ग्रीन हॉर्न टीचर बोलते हैं, ग्रीन हॉर्न डॉक्टर बोलते हैं। वैसे डॉक्टर को कोई दिखाना पसंद नहीं करता है। तो डॉक्टर्स MBBS कर लिया बंदे ने, उसके बाद मास्टर्स किया, फिर US जाकर और एक स्पेशलाइजेशन कोर्स करके वापस आता है, तब भी उसके क्लिनिक के पास में कतार नहीं दिखेगी आपको, क्यों? उसको हम इनएक्सपीरियंस्ड ही बोलेंगे, सिर्फ पढ़ा हुआ है, उसने तजुर्बा नहीं है उसमें। जब वो शहर में 5 साल 10 साल पेशेंट्स को क्यूर करता है, ट्रीट करता है अच्छे से, और पेशेंट्स को फ़ायदा होता है, हज़ारों पेशेंट्स को, तो वो हज़ारों लोग बात को फैलाते हैं कि ये काबिल डॉक्टर है। अब वैसे काबिल डॉक्टर को जाकर आप पूछते हैं एक बात कि आप क्या करते हो, तो वो कहता है कि मैं प्रैक्टिस करता हूँ। तो जो प्रैक्टिस वर्ड है ना, ये सनद मिलने के बाद करना है। सनद मिलने तक जो आप करते हो वो रियल प्रैक्टिस नहीं है, वो सनद हासिल करने की प्रैक्टिस है। सनद हासिल करने के बाद जो प्रैक्टिस है वो परफेक्ट बनाने की प्रैक्टिस होती है। दो तरह की प्रैक्टिस होती है। एज ए स्टूडेंट 8 साल मदरसे में जो आप मेहनत कर रहे हो वो प्रैक्टिस अलग है, सनद हासिल करने के बाद इदारा छोड़कर आप अपने ज़िंदगी सवारने के लिए अपने अपने घर चले जाते हैं, तो जो 8 साल आपने सीखा है उसको आप प्रैक्टिस कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? एक तो प्रैक्टिस भी करना, फिर दुनिया को सीखना, टेक्नोलॉजी को सीखना, बाखबर रहना, वो लर्निंग न्यू थिंग्स। तो वो जो लहर मैंने बताया, लहर जैसा चलती है, उसी तरह आपका लर्निंग एटीट्यूड भी इसी तरह होना चाहिए कि ख़त्म नहीं होना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, मुसलसल सीखते रहना है। कि आप स्कूल के हेड हो सकते, बेस्ट हो सकते, रुकना नहीं। तीसरी जो चीज़ मैंने सीखी है, कभी समंदर बहुत खामोश हो जाता है तो मैनेजमेंट कभी गुस्सा होता है, मैनेजमेंट टीचर्स पर, कभी पेरेंट्स बहुत गुस्सा होते हैं, उस वक्त में खामोशी इख्तियार कर लेना, और उसका असर बच्चों पर नहीं होना। आप 8 घंटे पढ़ाने जा रहे हो, मैनेजमेंट ने टीचर पर गर्म हुए, तो वो 8 घंटे टीचर बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाना। कोई पेरेंट आकर चिल्लाया एक बच्चे की वजह से, एक पेरेंट ने एक टीचर पर चिल्लाया, तो 100 बंदे बैठे हुए हैं, तो एक टीचर 100 बच्चों का नुकसान तो नहीं करना चाहिए। यस और नो? गुस्से को थूकना चाहिए, खामोश हो जाना चाहिए, जैसे कभी समंदर खामोश हो जाता है। एक बच्चा, एक पेरेंट आकर एक टीचर पर चिल्लाया, उसका गुस्सा आप क्या सारे 100 स्टूडेंट्स पर निकालने का हक है आपको? नहीं है।
तो वहीं गुस्से को भुला देना, ये इस्लाम भी सिखाता है कि गुस्से को आप निगल लिए। और जो नमाज का वक्त हो रहा है, वैसे तो बहुत सारी बातें हैं लेकिन एक बात मैं ज़रूर बताना चाहता हूँ कि हर टीचर में ये क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है। आप 10 लाख स्टूडेंट्स को भी पढ़ा लें लेकिन ये क्वालिटी अगर आप में नहीं है तो मेरी नज़र में आप टीचर नहीं हैं। एक राजा था, रिचेस्ट था, बहुत अमीर, बहुत पैसे वाला, बहुत रईस। उसे शौक़ था मज़ेदार खाने खाने का और वो बड़े बेहतरीन शेफ़ पकाती, जिसको बोलते हैं शेफ़, को अपने घर में यानी अपने किंगडम उसका जो था उसमें रखता है और रोज़ाना उसका काम मज़ेदार खाना खाना। और वो खा खा कर तंग हो गया, बोर हो गया, अब उसको मज़ा नहीं आ रहा खानों में। उसने ऐलान किया कि ये सब जो बंदे मुझे खाना खिला रहे हैं इनको जॉब से निकाल दे, ये खाना अच्छा नहीं बना रहे हैं। हालांकि खाना अच्छा बना रहे हैं लेकिन खा खा कर बोर हो गया, इन्हें निकाल दो, तखलिया कर दो। फिर ऐलान करता है कि अच्छे जो भी शेफ है आए वो भी आते हैं, अपना ट्राई करते हैं, फेल हो जाते हैं। ऐसे कई सारे शेफ आकर फेल हो जाते हैं। फिर वो ऐलान करता है मेरी जितनी दौलत है इसमें से आधी दौलत दे दूंगा अगर कोई मुझे मज़ेदार खाना खिलाए, मैं खाकर कहूं कि वाह बहुत मज़ेदार खाना है। अब सब क्या कान खुल जाते, दुनिया जैकपॉट लगने वाला है, पूरी दुनिया से लोग आते हैं कि इससे बड़ा ऑफर क्या मिलने वाला है। अब अपना हुनर आजमाते हैं लेकिन सबको रिजेक्ट करते जाता है, सबका खाता है नो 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 नो, सबको रिजेक्ट कर देता है। ऐसे 6 महीने गुजरते हैं, 1 साल गुजर जाता है, 1 साल के बाद एक बंदा आता है, वो आकर चैलेंज करता है कि मैं जो खाना खिलाऊंगा 100% आपको मज़ा आएगा। अब सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि भाई इसमें ऐसा क्या हुनर है कि दुनिया के कोने कोने से शेफ आए खिलाए और ये राजा ने मना कर दिया। तो उसने कहा कि 3 शर्तें हैं मेरी। शर्त नंबर 1 कि 3 महीने का वक्त चाहिए मुझे। तो वो बेचारा, उसको तो मज़ेदार खाना चाहिए, वो कहता है कि ग्रांटेड, ठीक है। फिर दूसरी शर्त रखता है कि मुझे कुछ भगोने, कुछ बर्तन, यूटेंसिल्स चाहिए। हाँ, 3 नहीं बल्कि 4-5 शरायतें होती हैं उसकी, तो 2 तो मैंने बता दिए आपको। पहली शर्त, 5 शर्त रखता है वो। पहली शर्त, 3 महीने का वक्त चाहिए। दूसरी शर्त, मुझे फलाने फलाने बर्तन चाहिए। तीसरी, फलाने मुझे इंग्रेडिएंट्स चाहिए। इंग्रेडिएंट्स मतलब जो भी सामान होते हैं ना, लौंग, इलायची वगैरह, नमक, हल्दी, सब सारी चीज़ें, मसाले सब। ये तीसरी शर्त। चौथी शर्त कहता है कि मुझे आपके अस्तबल में से 2 बेहतरीन, जो बेस्ट, जो 2 घोड़े हैं आपके, वो घोड़े चाहिए मुझे। उसने कहा कि ठीक है, ग्रांटेड। और पांचवी जो शर्त रखता है, खाने की जगह मैं चूज़ करूँगा, आपने जहाँ मैं कहूँगा वहाँ खाना है आपने। वो कहता है ठीक है, डन। 5 भी कंडीशंस वो यस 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 कहता है। अब वो इंतज़ार करती है पूरी वहाँ की सल्तनत में, जितने लोग हैं, शेफ है, दुनिया में खबर फैल जाती है। अब वो दिन बदलता है, हफ्ते में हफ्ते बदलते हैं, महीने में, फिर 3 महीने बिल्कुल हो जाते हैं, सब की नज़र तालस में पड़ती है। और वो आता है, आकर कहता है कि मैं बिल्कुल तैयार हूँ। तो कहता है कि 2 घोड़े हैं, आपको मेरे साथ चलना है। नहीं, वो तो पैदल लेकर जाता है बहुत दूर, वहाँ खाना है आपको। तो साथ में राजा के पूरे काफिला चलता है। अब वो पूरा काफिला पहुँचने के बाद 2 घोड़े बांधे हुए होते हैं झाड़ को, वो खोलता है, खोल के यहाँ से और आगे जाना है हमें, और वहाँ सिर्फ हम दोनों ही जाना है और आपके साथ कोई बंदा नहीं आ सकता है। वो ये भी कंडीशन यस बोलता है। अब 2 घोड़ों पर बैठते हैं, एक शेफ और एक वो बादशाह। अब जो घोड़े दौड़ते हैं, देखिए, अब वो जो घोड़ा
भागता है इतना भागता है और इतना भाग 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 के थका देता है उस बादशाह को और ले आकर दूर छोड़ता है। और वहाँ वो शेफ उसको पतली दाल सूखी रोटी खिलाता है और वो कहता है कसम खुदा की इससे मज़ेदार खाना मैंने जिंदगी में नहीं खाया है। इतना थका देता है उसको और थका थका कर जब सूखी रोटी पतली दाल खिलाता है तो वो कहता है इससे मजेदार खाना मैंने जिंदगी में नहीं खाया है। तो इससे क्या सीख मिली आपको? उसने भूख पैदा की है। टीचर को शौक पैदा करना बच्चों में, इल्म है करके बस देते जा रहे हैं, शौक नहीं पैदा किया अगर टीचर ने तो कुछ नहीं किया। फिर आपके पास सनदें होंगी इतनी, लेकिन बच्चों में प्यास डेवलप करना, भूख डेवलप करना, इसके बाद जो जो लुक्मे खिलाते जाए वो हजम करते जाएगा। उसमें भूख ही नहीं है आप खिला रहे हैं तो वो वॉमिट करेगा, या तो आगे से या पीछे से। तो वक्त की बड़ी कमी है, मैं बहुत बहुत अल्लाह से माजरत भी चाहता हूँ। अल्लाह ने अगर इतने बाबरकत महफिल, इतने काबिल उलमा के सामने मैंने जुर्रत की, अल्लाह ने अगर मैंने कोई गलती की तो अल्लाह मुझे माफ़ करें और आप भी माफ़ करें। और मैं साथ ही साथ शुक्रिया भी अदा करता हूँ मौलवी हुज़ैफ़ा साहब, माशाल्लाह ये यंग आलिम है। मुझे यकीन है कि ऐसे 10 अगर बन जावे इंशाल्लाह हिंदुस्तान में तो ये हिंदुस्तान चांद की तरह चमकेगा इंशाल्लाह। ऐसे 10 जो फिक्र मैंने देखे, आप जो काम करते हैं कसम खुदा की मैं अल्लाह को आप सबको गवाह रख कर कहता हूँ कि मैं 1% भी ऐसी मेहनत नहीं कर रहा हूँ जो आप मेहनत कर रहे हैं। 1% भी मैं मेहनत इतनी नहीं कर रहा हूँ। इतनी मेहनत में करता तो न जाने कितना रेवोल्यूशन में ले आता, लेकिन आपसे मुझे इंस्पिरेशन मिल रहा है और आपके सामने इंस्पिरेशन का पहाड़ है। आप लोग को मैं इल्तिजा करता हूँ बिलखसूस ये यंग बच्चों से कि आप लोग इन डेप्थ नॉलेज हासिल करें, स्किल्स डेवलप करें। ये ज़माना कंप्यूटर्स का है, ये ज़माना ज़ुबानों का है। जितनी ज़ुबानें आप सीख सकते हो सीखिए, और कंप्यूटर से महरूम तो फिर आप लेम टीचर हैं, लंगड़े टीचर हैं, क्या कहते हैं, हैंडीकैप टीचर हैं आप। वो दौर था चॉकपीस और बोर्ड पर पढ़ाया करते थे, ये ज़माना टेक्नोलॉजी का है। अब जो असातेज़ा 50-60 साल हो गए उनका सीखना अब थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप अगर टीचिंग फील्ड में आना चाहते हो, ये जो फाइनल ईयर में जो उलमा बैठे हुए हैं यहाँ पर होने वाले उलमा, अगर आपको टीचर बनना है तो कई ज़ुबानें सीखिए। नंबर 1, उसमें अरबी, इंग्लिश तो लाजिम है, आपने सीखना ही सीखना है अगर आप वर्ल्ड में काम करना चाहते हैं इस दुनिया में। फिर टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर्स का होना लाजिम है। स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाने का ज़माना है, ये स्मार्ट बोर्ड पर जो चाहे वो आप दिखा कर पढ़ा सकते हैं। स्मार्ट बोर्ड किए हैं माशाल्लाह। हाँ, लास्ट टाइम भी आपने बताया था। तो ज़माने के साथ जो जो टेक्नोलॉजी आ रही है वो सारी चीज़ें आप लोग सीखें इंशाल्लाह। मैं दुआ करता हूँ कि इस इदारे से सिर्फ उलमा ना निकलें, बेहतरीन टीचर्स भी निकलें, लीडर्स भी निकलें, आलिम प्लस साइंटिस्ट निकलें, आलिम प्लस डॉक्टर बने, आलिम प्लस इंजीनियर बने, आलिम प्लस मजिस्ट्रेट्स बने, जजेस बने इंशाल्लाह। तो मुझे यकीन है कि आपका मुस्तकबिल बहुत अच्छा रहेगा। अगर ये जो चीज़ें मैंने बताई है कि सनद लेने के बाद रियल प्रैक्टिस आपने कब करनी है, सनद के बाद में, सनद के बाद में 95% लोग सीखना छोड़ देते हैं। असल जो सीख होती है ना वो ज़मीन पर होती है, इदारों में नहीं होती है। जो ज़मीन पर जब जाते हो वहाँ सीखी हुई चीज़ों को वॉक द टॉक, अंग्रेज़ी में एक कहावत है वॉक द टॉक, जो बोलते हो वो करते हुए भी दिखना लोगों को आप, तो फिर उसका असर बहुत ज़बरदस्त रहता है। थैंक यू सो वेरी मच फॉर लिसनिंग टू मी। मैं सबका
शुक्रिया अदा करता हूँ कि अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह आपको खूब कामयाबी से नवाजें। अस्सलामु अलैकुम। जज़ाकुमुल्लाह खैरा फिद्दारैन। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह एक टीचर में क्या सिफात होनी चाहिए इसके सिलसिले में सर ने रोशनी डाली। हम में से जो मुस्तकबिल के टीचर्स हैं वो तलबा दौरे हदीस शरीफ के और जो हमारे असातिज़ा बैठे हैं उम्मीद करेंगे कि इंशाल्लाह हम अपने आप को बेहतर से बेहतर टीचर बनाने की कोशिश करेंगे भाई इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभानक अल्लाहुम्मा नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।